वेलकम माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर हमारे चैनल को देख रहे हैं तो लाइक और सब्सक्राइब और ज़रूर कीजिए ताकि अच्छी अच्छी वीडियो बआसानी मिल सके। आज आपको मैं एक जोड़ा दिखाता हूँ, बहुत आला जोड़ा है। ये देखिए, एक जोड़ा लगाया हुआ है, दोनों बाजी वाले कबूतर है। ये एक तो पेंडे गेब से एक दोस्त ने दिया है नर जो है, दूसरा ये मैंने पिछले साल पकड़ी थी बाजी में, सही किसी ने नुस्खा दिया था सफेद चिट्टी मारी को, ये मेरे पास गिरी थी। इसका जोड़ा हमने लगाया है, देखेंगे कि कितना एक कामयाब है। दोनों बाजी वाले कबूतर है और जबरदस्त कबूतर है। एक दूसरे के परवाज तो मैंने देखे, एक मेरा दोस्त उड़ा रहा था, बहुत अच्छा परवाज है इसका, बहुत अच्छा परवाज है। इसके बाद मैं आपको एक और पट्टी दिखाता हूँ। ये देखिए, सफेद पट्टी है। ये देखिए, ये भी घर की पट्टी है, बहुत परवाज है इसमें भी। और ये चढ़ो में भी इसको नहीं निकालना है, चढ़ो में कबूतर कभी ना निकाला करो, बहुत पुराना कबूतर भी वो नस जाता है, क्योंकि उसके जो गर्दन में चढ़ निकलते हैं ना, बहुत सख्त दर्द करते हैं जब इसको आप उड़ाते हो। इसके अलावा ये कबूतर है हमारे पास, सारे हिले कबूतर है, फिलहाल इसको हम नहीं निकालते हैं। ये ललसेरा देख, ये कबूतर बड़े मजे का कबूतर है, तितली परवाज है इसका। इसके अलावा जनाब ए जोड़ा है, देखो बैठा है, सफेद जोड़ा है। और ये जोड़ा, ये एक जोड़ा ऊपर बैठा हुआ है, वो देखो। और ये देखो, ये देखिए, और ये देखिए, दोनों बड़े मजे के कबूतर है। ये देखो, मस्ती चेक कर रहा है, वैसे मस्ती करते हैं। ये देखिए, सफेद पट्टी।